हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम आपके लिए वीडियो लेके आए हैं कि अगर आपका एसी फर की आवाज़ कर रहा है, जब आप उसको ऑन करते हो तो उसमें फर की आवाज़ आ रही है। जैसे अब मेरे 1 टन का गोदरेज का एसी है, इसमें आप सुन सकते हैं कि इसमें फर की आवाज़ आ रही है। जब भी मैं इसे ऑन करता हूँ इसमें काफ़ी ज़्यादा फर की आवाज़ आने लगती है। पहले कम आती थी, अब धीरे धीरे आवाज़ बढ़ गई है, तो आप देख सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको पूरा सलूशन बताऊंगा कि ये आप किस प्रकार इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकती हैं। अभी मैं ये प्रॉब्लम ठीक करने के लिए किसी लोकल मैकेनिक को नहीं बुलाऊंगा, क्योंकि मेरा ये एसी गारंटी और वारंटी में है। तो मैं कंपनी वालों को कॉल करूंगा। कंपनी वालों को कॉल मैंने कर दिया है, तो वो कंपनी वाले आ गए हैं। तो वो अभी अपने चेक कर रहे हैं। उन्होंने इसको एसी को खोल लिया है। अभी ये भाई साहब चेक कर रहे हैं कि क्या प्रॉब्लम है, किस कारण आवाज़ आ रही है। तो अब मैं आपको बता देता हूँ कि प्रॉब्लम क्या थी। प्रॉब्लम सारी थी कि जो इसके फ़िल्टर होते हैं वो उसमें कचरा फंस गया था, बहुत ज़्यादा मिट्टी फंस गई थी। तो इन्होंने उन्हें फ़िल्टर को निकाल लिया, धो के साफ़ करके अब दोबारा लगा रहे हैं। ये बोल रहे हैं कि अभी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो अभी मैं फिर से एसी आपको चला के दिखाऊँगा कि प्रॉब्लम सॉल्व हुई है या नहीं हुई। तो इन्होंने लगा के इसको बंद कर दिया। अगर आपका भी ये प्रॉब्लम, तो आप इस प्रकार फ़िल्टर साफ़ करके लगा सकते हैं। तो अभी ये बार कोड वगैरह स्कैन करेंगे आउटडोर से, क्योंकि इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये अपना बस फॉर्मेलिटी कर रहे हैं, बार कोड वगैरह स्कैन कर रहे हैं क्योंकि गारंटी में है। तो अभी मैं आपको एसी चला के दिखाऊंगा कि प्रॉब्लम सॉल्व हुई है या नहीं हुई। तो अभी आप देख सकते हैं मैंने एसी को ऑन कर रखा है। तो आप देख सकते हैं कोई फर की आवाज़ अब नहीं आ रही। तो आपके भी अगर फर की आवाज़ आ रही है एसी में, तो आप इस प्रकार इसको ऊपर से खोल के इसके फ़िल्टर साफ़ करके लगा सकते हैं। इसकी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। थैंक्स फॉर वॉचिंग।